हेलो माय डियर किड्स एंड वेलकम टू द कील ऐप। यहाँ पर हम एक बहुत ही अमेजिंग सेशन अभी आपके लिए लाए हैं, अ सीरीज ऑफ सेशंस एक्चुअली, जिसके अंदर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं फ्रॉम द ईयर 2021 अप टू द ईयर 2010। एंड ये पूरी सीरीज आपके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल रहने वाली है यूट्यूब पर। अदर देन दैट, ऑन आवर कील ऐप वी हैव गॉट अनलिमिटेड अमेजिंग फीचर्स फॉर यू ऑल एट अ वेरी वेरी अफोर्डेबल कॉस्ट। बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव और बहुत ही अमेजिंग ऐप है ये। सो विदाउट एनी डिले यू कैन गो एंड एक्सप्लोर दिस app and also share it with your friends and classmates. So today we are going to start a very important topic, that is biomolecules. Biomolecules topic से 2021 से लेकर 2010 के questions हम यहाँ पर solve करने वाले हैं. We have already covered this chapter and the chapter is very important from NEET point of view. Chapter बहुत ही छोटू सा है जैसा कि हमने पढ़ रहा है, लेकिन उतना ही important भी है क्योंकि ये छोटे से chapter से approximately 2 questions each year they are asked. So that is why when the chapter is very short and not so difficult, so it becomes very scoring for you. So without any delay, let's start today's super amazing, super important session. Before we start, let me see who all are present. Quickly, bachcho, send me a thumbs up so that I can get to know who all are ready for this very, very important session. All right. So as I can see, yes, hello everyone. I'm doing great and I'm expecting the same for you. I expect you all are doing great, studying well. Yes. Okay. All right, very good. So as I can see, many, many of you are present here, attentive in the class, ready for the session. Yes. Okay. So without any delay, let's start the first question of the day in front of you. And the question is from the year 2021 only. Aur aapke screen par question hai. Which of the followings are not secondary metabolites in plants? Plants के अंदर इनमें से कौन secondary metabolite नहीं है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है. And the options are morphine, codeine, amino acids, glucose, vinblastine, curcumin and rubber gums. Now very easy question. Yes, question बहुत ही ज़्यादा आसान है बच्चों. Yes, definitely. I have already received lightning fast speed से यहाँ पर answers आने लगे हैं. And as we all know कि जब बात होती है यहाँ पर secondary metabolites की, so जो table है हमारा NCERT का, that is very very important. Table हमने देखा था NCERT में. And you all must remember that आपका morphine, codeine, या फिर vinblastine, curcumin, rubber, gums, इन सभी को हम कहेंगे that they are actually secondary metabolites. लेकिन secondary metabolite कौन नहीं है इसमें? सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स एमिनो एसिड्स एंड ग्लूकोज, दे आर नॉट सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स, राइट? ये तो बेसिक हमारे अंदर बॉडी में जो भी मेटाबॉलिक प्रोसेस होती है उनमें दे आर इन्वॉल्व्ड. वही ये जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं ये प्लांट्स में क्या एक्चुअल रोल प्ले करते हैं, दैट इज स्टिल अननोन. एंड वी ऑल्सो नो दैट दे आर नॉट इन्वॉल्व्ड इन द बेसिक मेटाबॉलिक प्रोसेस, सो दैट्स वाई ये सारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं और ये हमारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स नहीं है. बिकॉज वी ऑल नो अमीनो एसिड्स एंड glucose, they are actually very very important for our metabolic processes. Then coming to next question, and again from the year 2021, match the following columns and select the correct option from here. This is the question, and here you can see protein, unsaturated fatty acid, nucleic acid and polysaccharide is given here. And on this side, carbon-carbon double bonds, phosphodiester bonds, glycosidic bonds and peptide bonds yahan par diya hua hai. Now you have to select the correct option from here, and 10 seconds you will have for this. As you all know, सभी बच्चों को यहाँ पर participate करना है. See, I don't want that only a few kids keep participating, rest of you don't have to sit passively. सारे बच्चों का answer मुझे यहाँ पर receive होना चाहिए. Even if you are not very confident about your answer, even if you are confused, please make sure that you at least participate here. Because you have to register your participation. I have to see who all are here in the class. Okay, that's why please apne answers yahan par bhejte rahiye. And the question in front of you, 2021 ka question hai. For that, I have received many answers. And yes, definitely. Mostly jo answers yahan par receive hue hai, that is correct. और अब हम यहाँ पर match करते हैं. So protein के अंदर we all know कौन से bonds होते हैं, peptide bonds. तो पहले देख लेते हैं यहाँ पर A के सामने 4, हमारे सामने दो options में, ठीक है. Then unsaturated fatty acids,
अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स की जब बात आती है हमारे सामने, सो दे हैव कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड्स. सो यहाँ पर वी आर राइटिंग बी ओवर हियर एंड वी कैन सी बी के सामने वन. इट इज रिटन ओनली इन दिस ऑप्शन, सो दैट्स वाई वन हमारा यहाँ पर आंसर होगा, राइट. एंड न्यूक्लिक एसिड के अंदर वी ऑल नो दैट देयर इज फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, और हमारे पॉलीसेक्राइड में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स होते हैं. सो हियर दीज आर गोइंग टू बी द करेक्ट मैचेस, और हमारे फर्स्ट ऑप्शन में यही मैचेस दिए हैं. सो दिस इज द राइट आंसर. जितने भी बच्चों ने वन आंसर दिया, वेरी गुड बच्चों, excellent. Now coming to next question. All right, so the next question is in front of your you from the year 2020 ka question hai, and this is again a direct question from NCERT mein. Seedhe seedhe aapko ye sare examples diye hue hain, aur kya pucha hai question mein, they have asked you to identify the basic amino acid from the following. Basic amino acid aapko identify karna hai, टाइरोसिन, ग्लूटामिक एसिड, लाइसिन एंड वेलाइन में से. एंड दिस इज अ वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रॉम योर बायोमोलिक्यूल्स चैप्टर. सो देखते हैं किन किन बच्चों को ये सारी बातें बिल्कुल याद हैं. ओके, एब्सोल्युटली करेक्ट. बहुत सारे आंसर्स जो यहाँ पर रिसीव हो रहे हैं, दे आर बिल्कुल सही आंसर्स आप दे रहे हैं. बहुत ही बढ़िया बच्चों, शाबाश. सब आज रिवीजन करके आए लगता है ना. सो बेसिक अमीनो एसिड वी ऑल नो आउट ऑफ दीज इट्स लाइसिन. लाइसिन अपना बेसिक है, जबकि ग्लूटामिक एसिड नाम से समझ में आ रहा है इट इज एसिडिक. देन अपना वेलाइन, इट हैपन्स टू बी न्यूट्रल. और टायरोसिन आपका एरोमेटिक का एग्जाम्पल है, सो दैट्स वाई लाइसिन वी नो दैट इट इज द एग्जाम्पल ऑफ बेसिक अमीनो एसिड. दैट्स वाई हमने सी आंसर सेलेक्ट किया. जितने भी बच्चों ने सी आंसर किया, बहुत ही बढ़िया. देन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे. सेकेंडरी मेटाबोलाइट सच एज निकोटीन, देन स्ट्राइकिन, अपार्ट स्ट्रिक्नाइन, देन अपार्ट फ्रॉम दैट कैफीन आर प्रोड्यूस्ड बाय प्लांट्स फॉर देयर. 2020 का क्वेश्चन है अगेन, एंड द ऑप्शंस आर इन फ्रंट ऑफ यू. न्यूट्रिटिव वैल्यू, ग्रोथ रिस्पॉन्स, डिफेंस एक्शन, या फिर इफेक्ट ऑन रिप्रोडक्शन. What is the major importance of these secondary metabolites? Secondary metabolites, जैसे कि आपका nicotine, strychnine, caffeine, they are produced by plants for their. Okay, and options आपके सामने. अभी थोड़ी देर पहले हमने secondary metabolites के बारे में यहाँ पर बात की थी, right? Just in previous question, हमने एक पहले वाले question में ही secondary metabolite के बारे में ही यहाँ पर बातें की थी. Yes, so let's see what all you have to answer. सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के बारे में जो आंसर्स यहाँ पर रिसीव हो रहे हैं, वैसे तो मोस्ट ऑफ देम आर करेक्ट, लेकिन कुछ मिक्स्ड आंसर्स भी आ रहे हैं. सो प्लीज़ डोंट गेट कन्फ्यूज बेटा. अभी हमने कुछ देर पहले ही ये बातें यहाँ पर डिस्कस की थी, दैट व्हाट आर सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स. आई एम रिसीविंग सम मिक्स्ड रिस्पॉन्सेज फॉर दिस आंसर. मिक्स रिस्पॉन्स आ रहे हैं. सो वन थिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड इज दैट कि जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होते हैं ना, उनका बेसिक जो प्राइमरी मेटाबॉलिक प्रोसेसेस होती हैं, जैसे कि आपका ग्रोथ या फिर रिप्रोडक्शन या फिर डेवलपमेंट, न्यूट्रिशन, इस सब में इसका कोई रोल नहीं होता है. They don't play any major role in the primary metabolic processes. Okay, so what do secondary metabolites do? उनका एग्जैक्ट जो भी काम होता है प्लांट के अंदर, दैट इज अननोन टू अस, बट स्टिल वी कैन से दैट इनका काम डिफेंस एक्शन में होता है. मतलब यहाँ पर जो स्पेसिफिकली निकोटीन, कैफीन या फिर स्ट्रेकनाइन की बात चल रही है, दे आर एक्चुअली हेल्पफुल फॉर द प्लांट फॉर इट्स डिफेंस. सो डिफेंस एक्शन के लिए ये काम में आते हैं जो मेटाबोलाइट्स आपके सामने लिखे हुए हैं. सो दिस इज वाई सी आंसर हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे. बाकी सारे प्राइमरी मेटाबॉलिक रिएक्शंस हैं, दैट्स वाई हमने उसे नहीं सिलेक्ट किया यहाँ पर. Okay, so next question, which of the following is the most abundant protein in the animal? Bahut hi popular question hai ye to, 2020 ka question hai, and this is something that we had actually highlighted in our classes. Jab hum is chapter ko pad rahe the us waqt humne ye cheez bahut hi emphasis ke sath padhi thi. Ab agar aap sabhi ko yaad ho ki world ka sabse abundant protein kaun sa hai, aur animal world ka, yahan par aapse pucha hai animal world ka, animals mein sabse abundant protein kya है. सो लेट्स सी, बहुत ही आसान क्वेश्चन है. लेट अस सी हु ऑल आर गिविंग राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. यस, एब्सोल्युटली. अभी तक ऐसा कोई भी बच्चा नहीं है जिसने कोई अलग आंसर किया हो. एवरीवन इज गिविंग द सेम आंसर फॉर दिस क्वेश्चन.
यस एब्सोल्युटली करेक्ट. सो वी ऑल नो कि एनिमल्स के अंदर मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन कौन है. डायरेक्ट क्वेश्चन है बिल्कुल, कोलाजन. राइट, कोलाजन इज द मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन इन एनिमल वर्ल्ड. और पूरी दुनिया की अगर बात हो, प्लैनेट की बात हो, अर्थ की बात होगी, सो अर्थ के ऊपर सबसे अबंडेंट प्रोटीन कौन है? रूबिस्को. राइट, रूबिस्को एक एंजाइम है विच इज द मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन ऑन दिस प्लैनेट. देन आइडेंटिफाई द सब्सटेंसेज हैविंग ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड एंड पेप्टाइड बॉन्ड रिस्पेक्टिवली इन देयर स्ट्रक्चर. सो 2020 का क्वेश्चन है फिर से, और अभी हमने पिछले एक क्वेश्चन में मैच द कॉलम में बॉन्ड्स मैच किए थे. सो आपको बिल्कुल याद ही होंगी चीज़ें. एंड ऑप्शंस में दिया है काइटीन, कोलेस्ट्रॉल, ग्लिसरॉल, ट्रिप्सिन, सेल्यूलोज, लेसिथिन या फिर इन्यूलिन एंड इंसुलिन. दीज आर दी ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ यू. एंड आपको यहाँ पर क्या आइडेंटिफाई करना है? यू हैव टू आइडेंटिफाई कि ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और पेप्टाइड बॉन्ड इनमें से किसके अंदर है. ओके, सो लेट्स सी हु ऑल आर गिविंग राइट आंसर एंड हु ऑल आर गेटिंग कन्फ्यूज्ड इन दिस क्वेश्चन. कौन बच्चे बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं और हु आर दोज हु आर गेटिंग अ लिटिल कन्फ्यूज्ड. ओके, सो 10 सेकेंड्स बच्चों. येस, आई विल गिव यू 10 सेकेंड्स डेफिनेटली. जब भी हम कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो 10 सेकेंड आपको लेने हैं उसके लिए. एंड इन दोज 10 सेकेंड्स ओनली यू हैव टू आंसर. ओके, 10 सेकेंड्स फॉर ईच क्वेश्चन ऑल ऑफ यू आर गोइंग टू गेट. सारे बच्चों को 10 सेकेंड्स मिलेंगे, ठीक है? ऑल राइट, सो एज आई कैन सी हियर दैट मोस्टली जो आंसर इस क्वेश्चन का है वो बिल्कुल करेक्ट है. एंड वी ऑल नो कि यहाँ पर हमसे ग्लाइकोसिडिक और पेप्टाइड बॉन्ड्स के बारे में पूछा है. सो ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड किसके बीच में होता है? इट इज प्रेजेंट बिटवीन शुगर्स. शुगर्स के बीच ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होता है. एंड पेप्टाइड बॉन्ड इज प्रेजेंट बिटवीन अमीनो एसिड्स. राइट, सो आपको यहाँ से क्या आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि आउट ऑफ दीज स्ट्रक्चर्स कौन कार्बोहाइड्रेट है और कौन प्रोटीन है. बिकॉज कार्बोहाइड्रेट्स के बीच में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स होगा शुगर्स के बीच में, एंड पेप्टाइड बॉन्ड होगा आपका प्रोटीन के बीच में. सो आउट ऑफ दीज यू कैन सी फर्स्ट एग्जाम्पल में काइटिन दिया है और कोलेस्ट्रॉल दिया है. सो वी नो दैट काइटिन तो हमारा कार्बोहाइड्रेट है, बट आपका जो कोलेस्ट्रॉल है, कोलेस्ट्रॉल इट्स एक्चुअली अ लिपिड. देन ग्लिसरॉल और ट्रिप्सिन यहाँ पर दिया है. ग्लिसरॉल इज अगेन नॉट अ कार्बोहाइड्रेट, ये कार्बोहाइड्रेट नहीं है. ट्रिप्सिन ऑल्दो इट्स अ प्रोटीन एंजाइम है, बट स्टिल ये ऑप्शन भी गलत हो गया हमारा. देन सेल्यूलोज वी नो दैट इट इज अ पॉलीसेक्राइड, लेकिन जो आपका लेसिथिन है दैट इज अ लिपिड. सो दैट इज वाई लास्ट ऑप्शन देखते हैं, इन्यूलिन एंड इंसुलिन. आई होप यू ऑल रिमेंबर दिस इज समथिंग दैट वी हैव स्टडीड के पॉलीसेक्राइड्स के हमने अंदर पढ़ा था दैट देर इज इन्यूलिन. इन्यूलिन जो है वो एक टाइप का पॉलीसेक्राइड है. राइट, एंड इंसुलिन वी ऑल नो दिस इंसुलिन. इंसुलिन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट हार्मोन इन आवर बॉडी. एंड नेचर में वो कैसा होता है? नेचर में वो आपका प्रोटीन होता है. सो दैट इज वाई डी इज आवर राइट आंसर ओवर हियर. डी हमारा करेक्ट आंसर है. सो नाउ मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट क्वेश्चन. अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं. एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग. 2020 से ये क्वेश्चन है. एंड अगेन आपको मैच करना है और यहाँ से करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है. यू हैव टू सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. इनहिबिटर ऑफ कैटलिटिक एक्टिविटी, पजेसेस पेप्टाइड बॉन्ड्स, सेल वॉल मटीरियल इन फंगाई, एंड देन सेकेंडरी मेटाबोलाइट. और यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन लिखे हैं. सेलेक्ट द करेक्ट कोड फ्रॉम हियर. ऑल राइट, सो 10 सेकेंड्स फॉर दिस क्वेश्चन ऑल्सो. एंड इसमें से मोस्टली बातें अभी तक हम डिस्कस कर चुके हैं. ऑल राइट, सो लेट्स हैव अ लुक हु ऑल आर ऑलरेडी गिविंग द आंसर्स. ऑलरेडी आंसर्स रिसीव होने लग गए हैं इस क्वेश्चन के लिए. ऑल राइट, यस बेटा अनन्या, We have already covered the chapter biomolecules. Biomolecules chapter khatm ho chuka hai, and that's why we are solving the PYQs, right? So you have to participate in it. And next chapter hum iske baad hi shuru karenge. Once we complete this chapter, then we will do it. And also let me tell you that whenever we are solving PYQs, so PYQs ke andar hum mainly concepts नहीं बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे. वी विल बी एक्चुअली डिस्कसिंग द क्वेश्चंस. यहाँ पर हम मेनली क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं ज़्यादा से ज़्यादा. कंसेप्ट्स की इन डेप्थ बातें हम ऑलरेडी चैप्टर जब हमने पढ़ा है तब कर चुके हैं. सो हियर लेट्स मैच द फॉलोइंग. फर्स्टली आपसे इनहिबिटर ऑफ कैटलिटिक एक्टिविटी कहा है. सो कौन होता है इनमें से इनहिबिटर? वी ऑल नो मैलोनेट.
सो मेलोनेट के सामने हम ए लिख देते हैं. सो टू का ए यहाँ पर कौन से ऑप्शंस में है, दो ऑप्शंस में दिया हुआ है. चलिए आगे बढ़ते हैं. पजेस पेप्टाइड बॉन्ड्स. पेप्टाइड बॉन्ड्स अभी हमने देखा किसके बीच होते हैं, अमीनो एसिड्स प्रोटीन के अंदर होने चाहिए. एंड वी नो कोलाजन जो है यहाँ पर ये एक प्रोटीन है. फोर के सामने बी लिखा है हमारे ए ऑप्शन में, सो दैट्स व्हाई ए यहाँ पर हमारा आंसर आ गया. देन सेल वॉल मटेरियल ऑफ फंगाई, वी ऑल नो काइटिन होता है. एंड सेकेंडरी मेटाबोलाइट कौन है इनमें से, राइसिन. सो इन दिस मैनर हमारा पूरा मैच द कॉलम हो गया यहाँ पर. एंड ए इज द राइट आंसर. जितने भी बच्चों ने ए आंसर किया है, वेरी वेरी गुड, एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर यू हैव गिवन. देन आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है 2019 का, और क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू इज कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. Coenzyme or metal ion that is tightly bound to enzyme protein is called prosthetic group. A complete catalytic active enzyme with its bound prosthetic group is called apoenzyme. और आपको यहाँ से select करना है correct option कि इन दोनों statement से कौन सा statement true है, false है, दोनों true है, दोनों false है, या फिर एक true एक false, जो भी आपको यहाँ से लग रहा है, you have to select it from your options. So those statements आपके सामने हैं from a very important topic, that is enzymes. Enzymes वाला topic, apoenzyme, holoenzyme, coenzyme, ये सारी बातें हमने की थी, and we had discussed at that time only that this is a very important thing to remember, बच्चों. So now, let's have a look who all have given the right answer for this question. Already answers receive होने लग गए हैं. Already I am receiving the answers for this question, and mostly, I'm very happy because mostly जो answers यहाँ पर आ रहे हैं they are absolutely correct. Mostly answers जो है यहाँ पर correct ही आ रहे हैं, and that's why this makes me feel very happy कि आप लोग properly revision कर रहे हो, properly सारी पढ़ाई कर रहे हो यहाँ पर. Okay. चलिए सो अब हम बात करते हैं कि व्हाट शुड बी द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. अब आपको पता है कि फर्स्ट स्टेटमेंट में क्या लिखा हुआ है. फर्स्ट स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कोएंजाइम या फिर जो मेटल आयन होते हैं वो टाइटली बाउंड होते हैं एंजाइम के साथ में, एंजाइम प्रोटीन के साथ, और उसे हम प्रोस्थेटिक ग्रुप कहते हैं. डू वी कॉल इट एज प्रोस्थेटिक ग्रुप. और फिर सेकेंड स्टेटमेंट में दिया है एक कंप्लीट कैटालिटिक एक्टिव एंजाइम जो होती है, जो कि बाउंड होती है प्रोस्थेटिक ग्रुप के साथ, उसे क्या हम एपोएंजाइम कहते हैं. डू वी कॉल इट एज एपोएंजाइम. No, we all know that we have given certain specific names for all these things. Aur yahan par dono hi statements, what do you feel about both the statements? Yes, they are correct or not correct? Of course, they are not correct. Yahan par apoenzyme ki jagah kya hona chahiye tha? Holoenzyme likha hona chahiye tha. So that is why dono hi statements yahan par, both A and B statements, they are false statements here. Correct? Baatein samajh mein aa rahi hai sabhi ko? Yes, Rishi, actually we had covered that graph also. Graph आपका graph वाला portion रह गया था, कोई बात नहीं, आप please recordings देख लीजिए. You can go and watch the recordings. I always suggest you that जब भी हम PYQs कर रहे हैं, so PYQs solve करते time आपको अपनी जितनी भी previous year, previous जो हम बातें कर चुके हैं वो सारी बातें revise करके आनी है. Recordings you have to watch and then come. ठीक है, समझ में आ रही बात. चलिए सो इस तरह से यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट्स गलत हो गए. यहाँ पर इट शुड हैव बीन होलो एंजाइम और प्रोस्थेटिक ग्रुप की जगह पर वी नो दैट दीज आर एक्चुअली कोफैक्टर्स. कोफैक्टर होना चाहिए था यहाँ पर, सो दैट्स व्हाई दोनों स्टेटमेंट्स गलत है. अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे. एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू इज विच ऑफ द फॉलोइंग ग्लूकोज ट्रांसपोर्टर्स is insulin dependent. Insulin dependent glucose transporter इनमें से कौन है? Direct question है फिर से, ये हमारे table में दिया हुआ है NCERT के 2019 में पूछा गया है, और 10 second आपके पास है इस question को answer करने के लिए. And you all know that this question is very direct question. आपको NCERT में एक specifically table दे रखा है और उसी table से उठाकर as it is आपसे ये question यहाँ पर पूछा गया है. So let us see what all you have to answer. आप लोग यहाँ पर इस question के लिए क्या answers दे रहे हैं, and the answers that I am receiving here, yes, okay. So mostly जो answers आ रहे हैं यहाँ पर they are absolutely correct answer. बिल्कुल correct answers receive हो रहे हैं, because ये direct question है एक NCERT से, और मुझे नहीं लगता है इसमें किसी को भी confusion होनी चाहिए. We know that GLUT4
GLUT4 is actually a glucose transporter जो कि insulin dependent होता है. सीधा सीधा NCERT based question हमारे सामने था. So that is what we have answered and we have come to the next question. Concanavalin A. देखो secondary metabolites वाला table बहुत important है. अभी तक आपने देखा 2019 तक, मतलब 3 साल में ही कितने questions repeat हो गए इससे. So secondary metabolites वाला table बिल्कुल अच्छे से आप सभी को याद होना चाहिए. उसको कहीं पर भी खुद से ड्रॉ करके प्लीज स्टिक इट एट योर स्टडी टेबल. ओके, सो कॉनकैनेविलिन ए क्या है? पिगमेंट है, एल्कलॉइड है, एसेंशियल ऑयल है या फिर लेक्टिन है? अगेन अ डायरेक्ट क्वेश्चन और लेट्स सी हु ऑल आर गिविंग द राइट आंसर फॉर दिस वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन. बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है और क्या आंसर्स इसके लिए रिसीव हो रहे हैं? बिल्कुल सही बच्चों, बहुत ही बढ़िया, एक्सीलेंट रिस्पॉन्स आई एम हैविंग हियर. बिल्कुल सही रिस्पॉन्स आज यहाँ पर मिल रहा है. वी ऑल नो कॉनकैनेविलिन ए सीधा सीधा दिया हुआ है हमारी एनसीईआरटी में, दैट इट इज अ टाइप ऑफ लेक्टिन. इट्स अ लेक्टिन, राइट? सो दैट्स व्हाई डी वी हैव टू सिलेक्ट फ्रॉम द ऑप्शंस. सो डी, जितने भी बच्चों ने यहाँ पर डी दिया एंड मोस्ट ऑफ यू हैव गिवन द आंसर एज डी ओनली. बिल्कुल डी आंसर सही है. देन अगला क्वेश्चन हमारे सामने, द टू फंक्शनल ग्रुप्स कैरेक्टरिस्टिक ऑफ शुगर्स आर. शुगर के दो कौन से कैरेक्टरिस्टिक फंक्शनल ग्रुप्स हैं? एंड 2018 का क्वेश्चन है ये. ऑप्शंस है हाइड्रोक्साइल मिथाइल, कार्बोनाइल मिथाइल, कार्बोनाइल फॉस्फेट या फिर कार्बोनाइल एंड हाइड्रोक्साइल. दीज आर द ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ यू एंड वेरी डायरेक्ट क्वेश्चन दिस इज कि आपके शुगर के अंदर कौन से दो फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं. जब हम स्ट्रक्चर्स की बात कर रहे थे उसी वक्त हमने ये सारी बातें कर ली थी. एंड लेट अस सी कि यहाँ पर हमारे बच्चे कैसे सही जवाब दे रहे हैं इसका या फिर गलत जवाब दे रहे हैं. लेट मी सी. ऑल राइट, सो बेसिकली दे आर आस्किंग यू अबाउट द फंक्शनल ग्रुप्स, द टू फंक्शनल ग्रुप्स ऑफ योर कार्बोहाइड्रेट्स और आई कैन सी शुगर्स. ऑल राइट, यस, एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल सही. जितने भी बच्चे यहाँ पर आंसर कर रहे हैं मोस्टली द आंसर इज करेक्ट बिकॉज वी ऑल नो डी आंसर यहाँ पर मेजॉरिटी में आया. एंड नाउ लेट मी टेल यू दैट शुगर्स के अंदर जो दो फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं मेजॉरिटी में, दे आर डेफिनेटली योर कार्बोनाइल एंड हाइड्रोक्साइल ग्रुप. राइट, कार्बोनाइल एंड हाइड्रोक्साइल ग्रुप ही तो होते हैं. एंड मोस्टली यू हैव गिवन द करेक्ट आंसर एज डी ओनली. यस, वेरी गुड. सो वी ऑल नो दैट हमने जब शुगर्स को डिफाइन किया था, दैट मीन्स कार्बोहाइड्रेट्स को डिफाइन किया था, हाउ डिड वी डिफाइन इट? आई होप यू ऑल रिमेंबर. हमने कहा था कि कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं पॉलीहाइड्रोक्साइल ग्रुप्स होते हैं ये ऑफ योर एल्डिहाइड और कीटोन्स. राइट, हाउ डिड वी एक्चुअली डिफाइन योर कार्बोहाइड्रेट्स? सभी को ये बातें याद है बच्चों? यस, एब्सोल्युटली करेक्ट. सो दे आर बेसिकली पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड एंड कीटोन्स. सो दैट इज वाई यहाँ पर डी ऑप्शन इज एब्सोल्युटली राइट. देन आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे. All right, so the next question is in front of us and the question is from the year 2016. Aur question hai, which one of the following statements is wrong? Ab aapko wrong statement batana hai yahan par and the options are uracil is a pyrimidine, glycine is a sulfur containing amino acid, sucrose is a disaccharide ya fir cellulose is a polysaccharide. And what you have to tell here, you have to tell the wrong statement. यहाँ पर wrong statement आपके सामने क्या लिखा हुआ है and the options are right in front of you. Okay, and let's see who all remember these things, क्योंकि question बहुत ही आसान है, बहुत ही direct question है हमारे सामने. And let me see what all you have to answer for this question. All right, okay. बिल्कुल. सो द ऑप्शंस, द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग हियर फॉर दिस क्वेश्चन, मोस्टली आंसर्स बिल्कुल करेक्ट आ रहे हैं, बिल्कुल सही आप जा रहे हैं. एंड दिस चैप्टर एज वी ऑल नो कि बहुत ही छोटा सा, बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है ये. एंड दैट्स व्हाई यू कांट निग्लेक्ट एनीथिंग. क्वेश्चंस आप देखो सीधे सीधे एनसीईआरटी से ही हैं. येस और नो, द क्वेश्चंस आर डायरेक्टली फ्रॉम एनसीईआरटी. आर यू फाइंडिंग देम डिफिकल्ट और ईजी? क्वेश्चंस इजी लग रहे हैं या फिर डिफिकल्ट लग रहे हैं? अच्छा, थोड़ा थोड़ा डिफिकल्ट.
ओके सो अगर पढ़ाई की हुई है सो डेफिनेटली इजी ही लगेंगे, और अगर ठीक से पढ़ाई नहीं की है, ठीक से रिवाइज नहीं किया चीज़ें, तो आते हुए भी आपको कन्फ्यूजन्स हो जाएंगे, आते हुए भी आपको नहीं आएगा. सो दिस इज़ एन ऑब्वियस थिंग. सो एज वी कैन सी हियर दैट द ऑप्शन नंबर बी, मोस्टली बच्चे बोल रहे हैं कि ऑप्शन बी सही है यहाँ पर, दैट मीन्स रॉन्ग स्टेटमेंट है, बाकी सारे स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं. सो लेट्स चेक इट. सेल्युलोज पॉलीसेक्राइड है क्या? जी बिल्कुल, डेफिनेटली है. सुक्रोज हमारी डाइसेक्राइड है, ऑब्वियसली दिस इज समथिंग दैट वी ऑलरेडी नो. यूरासिल हमारा पिरिमिडिन है, बेशक ये सारी बातें सही है. लेकिन ग्लाइसिन, क्या ग्लाइसिन एक सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड है? नो, नॉट एट ऑल. वी ऑल नो दैट सिस्टीन is the example of a sulfur containing amino acid, while glycine is not an example of a sulfur containing amino acid. And as I can see here that mostly yahan par bachchon ne jo answer kiya hai, that is B itself. Very good, B answers jitne bhi bachchon ne kiya bilkul sahi. Sulfur containing amino acids hamare cysteine aur methionine hote hain, not glycine. Then 2016 ka ek aur question hamare samne, which of the following is the least likely to be involved in stabilizing the three-dimensional folding of most proteins, and the options are in front of you: hydrogen bonds, electrostatic interaction, hydrophobic interaction, ya fir ester bonds. What they are asking you, aapse yahan par pucha gaya hai ki aapke stabilizing the 3D folding jo hoti hai apne proteins ke andar, usko stabilize karne ke liye inme se kaun se bonding are required, and options aapke samne hai. 10 seconds ka time hai aapke paas, and you have to give the right answer over here. All right, so let me see who all are giving the correct answer. Hello Chiranjeevi beta, I'm doing great and questions hum solve kar rahe hain. Aap pichle 2-3 sessions se gayab ho, bilkul gayab ho chuke ho. Where were you? All right, so did you go through the things that we already have completed, जो हम चीज़ें कर चुके हैं? Please go through the recordings because हम काफ़ी आगे जा चुके हैं, and I don't want कि यहाँ पर किसी भी बच्चे का loss हो. So please keep going through all the recordings here. Okay? All right, great, good. So as I can see here, answers यहाँ पर receive हो रहे हैं इस question के लिए, and what you have to tell कि आपके proteins के अंदर, प्रोटीन्स में बहुत ही इंपॉर्टेंटली हमने डिस्कस किया था दैट योर प्राइमरी स्ट्रक्चर, सेकेंडरी स्ट्रक्चर, टर्शरी स्ट्रक्चर जो आपके एंड क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर्स जो प्रोटीन्स के हैं, दे आर एक्चुअली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पोर्शन. वो पोर्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बात हमने उस टाइम पर की थी. एंड वेन वी टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर, जो 3D फोल्डिंग चल रहे हैं यहाँ पर यहाँ पर, दैट इज़ एक्चुअली द टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन. और जब हम पढ़ रहे थे टर्शरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन, at that time we had actually discussed ke agar hum baat kar rahe hain tertiary structure, that means three dimensional structure of protein ke, to usme kya kya bonding hoti hai. Sabse pehle to mujhe ye bata do ki kon kon si bondings yahan par protein ke alag alag structures mein involved hoti hain. Yes, what all type of bondings are involved in your tertiary structure? Tertiary structure ko stabilize karke rakhne ke liye which type of bonds are required, and यहाँ पर क्या पूछा आपसे? least likely मतलब इनमें से कौन सा ऐसा bond है जो कि नहीं required होता है आपके tertiary structure के अंदर. So कौन से required होते हैं? For that I can see the answers. Yes, definitely, very good. हमने क्या क्या पढ़ा था? We had studied, very good, absolutely correct. Hydrogen bonds, then apart from that, there are your hydrophobic bonds, ionic bonds होते हैं, then van der Waals interactions, covalent bonds, बहुत सारे different types of bondings are required for stabilizing the 3D structure of your protein. लेकिन least likely यहाँ पे आपसे पूछा है, तो हम देख सकते हैं यहाँ पे option में hydrogen bond है, electrostatic interaction भी है, hydrophobic interaction भी है, ये सब तो required होते हैं, but least likely to be involved is ester bonds. We all know that ester bonds will not be involved over here. Ester bonds, we all know that they will be involved in the structure of lipids ya fir nucleic acids, but not here. Alright, so the next question is in front of us from the year 2016 or 2016 ka question aapke saamne. A typical fat molecule is made up of 1 glycerol, 1 fatty acid, 3 glycerol, 3 fatty acid, 3 glycerol, 1 fatty acid, ya fir 1 glycerol, 3 fatty acid molecules. Again a direct question, very direct question. Abhi tak aapne jitne bhi questions dekhe hain seedhe seedhe NCERT se hi puche ja rahe hain, and I don't think that inke andar kisi bhi bacche ko koi problem aa rahi hogi. Yes or no?
जल्दी से बता दीजिए. यस द क्वेश्चंस आर क्वाइट गुड एंड एज आई कैन सी द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग फॉर दिस क्वेश्चन ऑलरेडी मुझे यहाँ पर आंसर्स मिल चुके हैं. वेरी गुड द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग हियर दे आर डेफिनेटली करेक्ट. 10 सेकेंड का टाइम मैं देती हूँ यहाँ पर, लेकिन कई बार 10 सेकेंड के अंदर अंदर 5 सेकेंड के अंदर अंदर ही मोस्टली आंसर्स यहाँ पर रिसीव होने लग जाते हैं. सो टिपिकल फैट मॉलिक्यूल, वी ऑल नो दैट एक टिपिकल फैट मॉलिक्यूल के अंदर क्या होता है, देर इज वन ग्लिसरॉल एंड 3 फैटी एसिड मॉलिक्यूल्स देयर. सो दैट इज वाई डी हैज टू बी द राइट आंसर हियर. डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है. एंड देन कमिंग टू नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारे सामने फिर से 2016 का क्वेश्चन है. एंड क्या पूछा है आपसे, अ नॉन प्रोटीनेशियस एंजाइम. बहुत ही फेमस, बहुत ही पॉपुलर ये एंजाइम है. जब हम बात कर रहे थे इस पर्टिकुलर टॉपिक की, दैट मींस एंजाइम्स के बारे में, तो हमने ये डिस्कशन किया था कि मोस्टली एंजाइम्स जो होती हैं वो प्रोटीनेशियस ही होती है, लेकिन एक एंजाइम है ऐसी जो कि प्रोटीन नहीं है. और उसी का एग्जांपल यहाँ पे आपसे पूछा है, लाइसोजाइम, लाइगेज, राइबोजाइम या फिर डीऑक्सी न्यूक्लियस. इसमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, दैट यू हैव टू सिलेक्ट. और एक ही एंजाइम का एग्जाम्पल हमने पढ़ा था, तो आई होप कि आप सभी को ये याद होगा. यस, एब्सोल्यूटली करेक्ट. सो मोस्टली बच्चों को ये चीज़ याद है. बिल्कुल लाइटनिंग फास्ट स्पीड से एकदम करेक्ट आंसर आई हैव रिसीव्ड हियर. वी ऑल नो दैट द एंजाइम विच इज नॉन प्रोटीनेशियस इज योर राइबोजाइम. राइबोजाइम ही है वो एंजाइम, लाइक राइट, न्यूक्लिक एसिड आरएनए की बनी होती है वो. बाकी एंजाइम्स तो दे आर प्रोटीन्स इन नेचर. देन All right, so the next question is from the year 2016 and the question in front of you is based upon a graph. ये graph हमने discuss किया था, बहुत ही important है, activation energy वाला graph आपके सामने and options आपके सामने दिए हुए हैं. That endothermic reaction with energy A in presence of enzyme and B in absence of enzyme. यहाँ पर जो A है ये in presence of enzyme, B जो है वो in absence of enzyme है, और यहाँ पर लिखा है this is exothermic reaction. All right. Then after that you can see here next option में exothermic reaction with energy A in presence of enzyme and energy B जो है that is in absence of enzyme. Then उसके बाद है endothermic reaction with energy A in absence of enzyme और B जो है वो in presence of enzyme है, या फिर D option is exothermic reaction with energy A in absence of enzyme and B in presence of enzyme. These are the options that are given in front of you and you have to select the correct statement. That means graph को correctly कौन सा statement यहाँ पर describe कर रहा है, that you have to tell. और ये वाला graph हमने already discuss किया हुआ है, that this graph is actually a very very important graph in front of you. And यहाँ पर potential energy, here you can see the rate of reaction, this is substrate, यहाँ पर product A, B, you can see these two curves over here. And you have to give the right answer, right statement here. Okay, so let's see what all you have to answer for this. All right. Okay, so as I can see, अलग अलग थोड़े से आंसर्स इसके लिए आ रहे हैं. यहाँ पर बच्चों एब्सेंस लिखा हुआ है, बी इन एब्सेंस ऑफ, एंड लास्ट स्टेटमेंट में ए इन एब्सेंस ऑफ लिखा है. दिस इज हाउ द स्टेटमेंट्स आर देयर. इस तरह से अलग अलग स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं. ओके, सो एज आई कैन सी हियर दैट द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग हियर, ओके, दे आर एक्चुअली मिक्स्ड. मिक्सड आंसर्स इस क्वेश्चन के लिए रिसीव हो रहे हैं. एंड यू ऑल हैव टू अंडरस्टैंड कि ये वाला ग्राफ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. हमने ये बात की थी कि अगर एंजाइम प्रेजेंट होती है, इफ द एंजाइम इज प्रेजेंट, सो इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम वॉट इज गोइंग टू हैपन. प्रेजेंस ऑफ एंजाइम में जो रिएक्शन होती है उसको कम एक्टिवेशन एनर्जी लगती है. एक्टिवेशन एनर्जी इज लेस. और ये जो यहाँ पर एरोज हैं ये क्या रिप्रेजेंट करें, एक्टिवेशन एनर्जी. सो ए के अंदर देखो एक्टिवेशन एनर्जी कम लग रही है, बी के अंदर एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा लग रही है. एंड वी ऑल नो दैट एक्टिवेशन एनर्जी इज रिक्वायर्ड लेस इन केस ऑफ द कंडीशन जब एंजाइम प्रेजेंट होती है रिएक्शन में, जब एंजाइम इन्वॉल्व होती है. और एक्टिवेशन एनर्जी काफ़ी ज़्यादा लगती है जब एंजाइम नहीं इन्वॉल्व होती है. सो दैट इज़ वॉट यू कैन सी, ए में कम एनर्जी लग रही है, बी में ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी है. एंड हियर सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट में कन्वर्जन के लिए दिस इज वॉट इज हैपनिंग. एंड वी ऑल्सो नो दैट हियर एज यू कैन सी दैट जो हीट है, एनर्जी, इट इज बींग लिबरेटेड. दैट्स वाई ये रिएक्शन कैसी है, दिस इज एक्सोथर्मिक रिएक्शन, राइट. सो वॉट वी कैन सी हियर फ्रॉम आवर स्टेटमेंट्स. अब हम स्टेटमेंट से क्या देख सकते हैं, पहले स्टेटमेंट्स में तो एंडोथर्मिक दिया है, गलत है.
दूसरे तीसरे स्टेटमेंट में, दैट मीन्स सी स्टेटमेंट में भी एंडोथर्मिक रिएक्शन इज देयर, सो दैट्स ऑल्सो रॉन्ग. देन डी स्टेटमेंट में लिखा है एक्सोथर्मिक है, लेकिन एनर्जी ए जो है, सॉरी यस एनर्जी ए, इट इज इन द एब्सेंस ऑफ एंजाइम. नो, एब्सेंस ऑफ एंजाइम में इट्स नॉट ट्रू. एब्सेंस ऑफ एंजाइम में तो कम एक्टिवेशन एनर्जी लगती है, सो दैट इज व्हाई हियर दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो रॉन्ग. देन बी स्टेटमेंट, एक्सोथर्मिक रिएक्शन विथ एनर्जी ए इन प्रेजेंस ऑफ एंजाइम, डेफिनेटली ट्रू. दिस इज वॉट वी डिस्कस, के जो एनर्जी ए है दिस इज इन प्रेजेंस ऑफ एंजाइम, और जो बी है दैट इज इन एब्सेंस ऑफ एंजाइम, एंड दैट्स व्हाई द करेक्ट आंसर दैट वी विल सिलेक्ट हियर इज डेफिनेटली बी. यहां से हमारा करेक्ट स्टेटमेंट आ जाता है बी. सो बी इज राइट हियर, करेक्ट डिस्क्रिप्शन ऑफ ग्राफ, व्हाइल रेस्ट ऑफ देम आर नॉट करेक्ट. फिर अगला क्वेश्चन 2015 का क्या है, लेट्स सी. द काइटिनस एक्सोस्केलेटन ऑफ आर्थ्रोपॉड्स इज फॉर्मड बाय पॉलीमराइजेशन ऑफ काइटीन. यू ऑल मस्ट रिमेंबर काइटीन, वेरी इंपॉर्टेंट पॉलीमर, यू हैव टू अंडरस्टैंड. एंड द ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ यू आर गिवन हियर, दैट इज एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, या फिर लिपोग्लाइकॉन्स, केरेटिन सल्फेट एंड कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट, या फिर डी ग्लूकोसामाइन. एंड डायरेक्ट क्वेश्चन है फिर से एनसीईआरटी का, दिस इज समथिंग दैट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड, सो आई होप यू ऑल रिमेंबर इट. काइटीन की बात चल रही है बच्चों यहाँ पर. यस, एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल. जो आंसर्स इस क्वेश्चन के लिए रिसीव हो रहे हैं मोस्टली दे आर कॉमन, कॉमन आंसर्स इस क्वेश्चन के लिए रिसीव हो रहे हैं, एंड दिस एक्चुअली मेक्स मी फील वेरी गुड व्हेन द ऑप्शंस दैट आई रिसीव हियर दे आर कॉमन फॉर एनी क्वेश्चन. मतलब आपको कन्फ्यूजन इसमें कोई भी नहीं है. डायरेक्ट क्वेश्चन है तो कन्फ्यूजन होना भी नहीं चाहिए. काइटिन, वी ऑल नो दैट इट इज द पॉलीमर ऑफ एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन. कई जगह पर काइटिन को कहा जाता है कि वो एक होमोपॉलीमर है, बट समवेयर इट इज रेफर टू एज हेट्रोपॉलीमर एज वेल. देन 2015 का एक और क्वेश्चन हमारे सामने, विच ऑफ द फॉलोइंग बायोमोलिक्यूल्स डज हैव अ फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड. इनमें से कौन से बायोमोलिक्यूल में फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड होता है. फिर से डायरेक्ट क्वेश्चन है. ऑप्शंस हैं अमीनो एसिड इन पॉलीपेप्टाइड, न्यूक्लिक एसिड्स इन अ न्यूक्लियोटाइड, फैटी एसिड्स इन अ डाइग्लिसराइड, या फिर मोनोसैक्राइड्स इन अ पॉलीसैक्राइड. दीज आर द ऑप्शंस इन फ्रंट ऑफ यू. एंड फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड आपसे पूछा गया है, सो यू हैव टू आइडेंटिफाई, और ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगना चाहिए इसको आंसर करने के लिए. एंड लेट मी सी, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं बच्चों जो कि आप 5 सेकेंड के, 10 सेकेंड तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता है उसके लिए. यू कैन आंसर देम मियरली बाय रीडिंग इट, एंड विद इन 5 सेकेंड्स, 2-3 सेकेंड्स में ही आप करेक्ट आंसर उसका दे सकते हो. राइट, सो एज आई कैन सी हियर, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया बच्चों, एक्सीलेंट. मोस्टली बच्चों ने इसका सही आंसर दिया है. मोस्टली के आई कैन सी हियर दैट येस, नो चाइल्ड हैज गिवन रॉन्ग आंसर. इसके लिए किसी ने भी कोई और आंसर नहीं दिया है. वी ऑल नो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स कहाँ पर होते हैं, हमारे न्यूक्लिक एसिड्स में. राइट, दे आर प्रेजेंट इन द न्यूक्लिक एसिड्स इन अ न्यूक्लियोटाइड, सो दैट्स वाई बी इज करेक्ट. अमीनो एसिड्स में वी ऑल नो पेप्टाइड बॉन्ड्स, फैटी एसिड्स के अंदर वी नो दैट एस्टर बॉन्ड्स आर देयर, एंड मोनोसैक्राइड्स के बीच में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स होते हैं, सो दैट्स वाई वी नो दैट बी इज राइट हियर. फिर अगला क्वेश्चन हमारे सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा, फ्रॉम द ईयर 2014 का क्वेश्चन है. एंड द क्वेश्चन इज विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ नॉन रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट. बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, हमने ये बात पढ़ी थी कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर, डाइसेक्राइड्स जब हम पढ़ रहे थे उस वक्त हमने पढ़ा था, डाइसेक्राइड्स के अंदर एक शुगर होती है जो कि नॉन रिड्यूसिंग है. बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, उसको याद रखना. सो क्वेश्चन, द ऑप्शंस दैट यू कैन सी हियर आर माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज, या फिर राइबोज 5-फॉस्फेट. एंड आपसे पूछा है नॉन रिड्यूसिंग, सो लेट्स सी वॉट यू हैव टू आंसर. अगेन अ डायरेक्ट क्वेश्चन, फिर से आपके सामने एक डायरेक्ट क्वेश्चन है, और हमने ये काफ़ी बार रिपीट किया था दैट दिस पर्टिकुलर योर डाइसेक्राइड इज अ टाइप ऑफ नॉन रिड्यूसिंग शुगर. यस, एब्सोल्यूटली. तो ये बात मोस्टली सभी को करेक्ट याद आ चुकी है. वेरी गुड, बिल्कुल सही. जो भी बच्चे यहाँ पर सुक्रोज बोल रहे हैं दे आर एब्सोल्युटली करेक्ट, बिकॉज दिस इज समथिंग दैट वी हैड डिस्कस्ड. सुक्रोज इज एक्चुअली अ नॉन रिड्यूसिंग शुगर, बिकॉज उसके जो फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं दे आर इन्वॉल्व्ड इन बॉन्डिंग, दैट्स व्हाई. देन नेक्स्ट क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ अस, सेलेक्ट द ऑप्शन विच इज नॉट करेक्ट विथ रिस्पेक्ट टू एंजाइम एक्शन. That option you have to select. 2014 का question है ये. You have to select the option which is not correct. Not correct with respect to enzyme option.
enzyme action. And the statements are, substrate binds with enzyme at its active site. Addition of lot of succinate does not reverse the inhibition of succinic dehydrogenase by malonate. A non-competitive inhibitor binds the enzyme at the site distinct from that which binds the substrate. Then, malonate is a competitive inhibitor of succinic dehydrogenase. बिल्कुल सीधे सीधे statements यहाँ पर आपको NCERT के दिए हुए हैं and you have to select the correct statement. You have to select the statement which is not correct. So, correct option आपको यहाँ से select करना है. Non-correct statement आपको यहाँ पर बताना है. सीधा सीधा NCERT का question आपके सामने है. और statements सारे ही हम already पढ़ चुके हैं. When we were studying enzyme topic, at that time we had studied this. और ये सारी बातें हमने उस time भी discuss की थी. That enzyme is a very very important topic. Right? और उसमें से जितने भी आपको एपो एंजाइम होलो एंजाइम फिर से रिपीट करूँ, ये वाला पोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है. अभी जो ग्राफ हमने देखा था दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दैट ग्राफ एक्टिवेशन एनर्जी वाला दैट इज इंपॉर्टेंट. देन ऑल द फैक्टर्स एवरीथिंग, मतलब एंजाइम टॉपिक तो ऐसा है आपको बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर्ड होना चाहिए. दैट पर्टिकुलर टॉपिक इट हैज टू बी वेरी वेल प्रिपेयर्ड बाई यू. ओके, सो नाउ लेट्स सी व्हाट ऑल आंसर्स आई एम रिसीविंग हियर. मोस्टली जो आंसर्स यहाँ पर रिसीव हो रहे हैं दे आर एक्चुअली करेक्ट, सही आंसर्स यहाँ पर रिसीव हो रहे हैं. कुछ एक बच्चों ने सिर्फ कुछ और आंसर्स दिए. सो नाउ लेट्स डिस्कस द करेक्ट आंसर फॉर हियर. सो नॉट करेक्ट पूछा है. सबसे पहले मेलोनेट एक कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर है क्या सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेस का? येस डेफिनेटली दैट्स ट्रू, फैक्ट है ये तो. देन अ नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर वो क्या करता है? वी ऑल नो कि वो किसी दूसरी ही साइट पे जाके बाइंड हो जाता है, मतलब एक्टिव साइट के अलावा कोई दूसरी साइट पे बाइंड हो जाता है. दैट्स व्हाई कॉन्फॉर्मेशनल चेंज वो कर देता है. सो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है. देन सबस्ट्रेट बाइंड होता है एंजाइम के साथ एक्टिव साइट पे, ऑब्वियसली दिस वी ऑल नो. सो ये सारे स्टेटमेंट्स तो सही है. अब आ जाते हैं स्टेटमेंट बी पर. एडिशन ऑफ लॉट ऑफ सक्सिनेट डज नॉट रिवर्स द इनहिबिशन ऑफ सक्सिनिक डीहाइड hydrogenase by malonate. This is not true. We all know कि ये जो malonate है ये एक competitive inhibitor है किसका? Succinic dehydrogenase के ऊपर. It is actually a competitive inhibitor of succinate. है ना, इसका competitor है ये. So अगर हम बहुत सारा succinate add कर देंगे तो इसका जो inhibition वाला action है वो तो खत्म हो जाएगा. That means it will be reversed. So that is why ये जो statement है ये गलत है. यहाँ लिखा है it does not reverse, but actually it can be reversed अगर हम बहुत सारा succinate add कर दें. So that's why B statement over here is a wrong statement. और इसीलिए हमने यहाँ पर B statement select किया है. Now coming to next question in front of us, and the question in front of us right now is from the year 2013, and the question is, a phosphoglyceride is always made up of, phosphoglyceride is always made up of, and the options are in front of you, a saturated or unsaturated fatty acid esterified to a glycerol molecule to which a phosphate group is also attached. Then, a saturated or unsaturated fatty acid esterified to a phosphate group to which group which is also attached to a glycerol molecule. Ya fir, only a saturated fatty acid esterified to a glycerol molecule to which a phosphate group is also attached. Ya fir, only unsaturated fatty acid esterified to glycerol molecule to which a phosphate group is also attached. These are actually the options in front of you. Aur aapko select karna hai ki jo phosphoglyceride hota hai hamesha, how is it made? Okay, so the statements are in front of you and 10 seconds you all have to answer this question. And let's see ki abhi already kisi ka answer aaya hai kya. Alright, so till now I have not actually received any answers. Iske liye abhi tak koi bhi answer nahi mila hai. Okay, so yes, now some kids have started answering. Alright. बिल्कुल. सो एब्सोल्युटली जितने भी आंसर्स अभी तक रिसीव हुए हैं दे आर करेक्ट. लेकिन कुछ बच्चे कन्फ्यूज्ड हैं तो आंसर्स नहीं दे रहे हैं. सम किड्स आर सेइंग दे कांट आंसर. कोई बात नहीं. चलिए, सो नाउ इफ वी टॉक अबाउट फॉस्फोग्लिसराइड,
यहाँ पर बात चल रही है आपके फॉस्फोग्लिसराइड के बच्चों. सो फॉस्फोग्लिसराइड जो है इट इज ऑलवेज मेड अप ऑफ, ये आपसे पूछा गया है यहाँ पर. एंड व्हाट शुड बी द करेक्ट आंसर हियर. वी नो दैट फॉस्फोग्लिसराइड के अंदर व्हाट इज करेक्ट, बाकी के सारे आप स्टेटमेंट्स पढ़ो. कुछ बीच बीच में ऐसी एब्रप्ट आपको कन्फ्यूज करने के लिए बातें लिखी हुई है एंड उससे बहुत सारे बच्चे यहाँ पर कन्फ्यूज हो गए हैं बिकॉज द स्टेटमेंट्स दैट आर गिवन हियर दे आर अ लिटिल बिट कन्फ्यूजिंग. सो हम फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़ते हैं. Phosphoglyceride is always made up of a saturated or unsaturated fatty acid which is esterified to a glycerol molecule to which a phosphate group is also attached. Yes, that is absolutely true. हमारा phosphoglyceride जो है उसमें saturated या फिर unsaturated fatty acid रहेगा जो कि esterified होगा एक glycerol molecule के साथ और उसके साथ हमेशा एक phosphate group तो लगा ही होता है, तभी तो हम उसको phosphoglyceride कहते हैं ना. So that is why A option जो है यहाँ पर that is absolutely correct. बाकी आप options देखो तो यहाँ पर abrupt यहाँ पर glycerol दिया हुआ है, then here यहाँ पर लिखा है कि only saturated, यहाँ पर लिखा only unsaturated. So that's why ये सारे statements यहाँ पर actual में गलत हैं. So A is our right statement. Then next question in front of us from the ear. Okay, so the next question in front of us from the year 2013 again, 2013 का question है and क्या पूछा है यहाँ पर, uridine present only in RNA is, बहुत ही direct question है बेटा. यूरिडाइन के बारे में आपसे पूछा गया है विच इज प्रेजेंट ओनली इन आरएनए. ये न्यूक्लियोसाइड है, न्यूक्लियोटाइड है, प्यूरिन है या फिर पिरिमिडिन है, दैट यू हैव टू आइडेंटिफाई. आई डोंट थिंक दैट इसके अंदर आपको बहुत ज्यादा टाइम लगना चाहिए बच्चों. यू ऑलरेडी, येस वेरी गुड, ऑलरेडी आंसर्स इसके रिसीव होने लग गए हैं मेरे पास. आई हैव ऑलरेडी स्टार्टेड रिसीविंग द आंसर फॉर दिस. एंड यूरिडाइन के बारे में आपसे पूछा गया है सो यू ऑल मस्ट अंडरस्टैंड. येस सो एब्सोल्युटली जिन भी बच्चों ने यहाँ पर ए आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है बिकॉज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज डेफिनेटली ए. यहाँ पर बात चल रही है यूरिडाइन की. यूरिडाइन इज ए न्यूक्लियोसाइड. न्यूक्लियोसाइड के अंदर वॉट इज देयर, ओनली देयर इज योर शुगर एंड नाइट्रोजिनस बेस, मतलब यूरासिल और आपकी राइबोस शुगर, टुगेदर दे आर कॉल्ड एज यूरिडाइन. सो दैट्स वाई ए इज एब्सोल्युटली राइट. डायरेक्ट क्वेश्चन था या फिर से. देन नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम द ईयर 2013 और क्वेश्चन है हमारे सामने ट्रांजिशन स्टेट स्ट्रक्चर ऑफ द सबस्ट्रेट फॉर्म ड्यूरिंग एन एंजाइमेटिक रिएक्शन इज ट्रांजिएंट एंड अनस्टेबल, परमानेंट एंड अनस्टेबल, ट्रांजिएंट बट स्टेबल या फिर परमानेंट बट अनस्टेबल. ये ऑप्शंस हैं हमारे सामने और आप सभी को पता होना चाहिए कि जो ट्रांजिशन स्टेट स्ट्रक्चर होता है ऑफ द सबस्ट्रेट जो कि एंजाइमेटिक रिएक्शन के दौरान बनता है वो कैसा होता है, उसका नेचर आपसे पूछा है एंजाइम एक्शन के टाइम पर. दिस इज समथिंग दैट वी हैड डिस्कस्ड at that time and let us see. Okay, so I have already received the answers. बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल lightning fast speed से इस question का answer already यहाँ पर send कर दिया है and mostly the answer that I am receiving here that is definitely correct. बिल्कुल सही statements यहाँ पर आ रहे हैं. We all know कि transition states जो structure होता है उसके time पर the structure which is formed it is transient, मतलब बहुत temporary होता है वो और बिल्कुल unstable होता है. That is transient as well as unstable. So that's why A has to be the right answer over here. बिल्कुल correct statement है हमारा A. Then अगला question 2013 से फिर से हमारे सामने है. और the question is, the essential chemical components of many coenzymes are. Coenzymes के essential chemical components क्या होते हैं? Carbohydrates, vitamins, proteins या फिर nucleic acids. Important है, direct है. Coenzymes के important components. आई होप यू ऑल रिमेंबर, ये हमने उस टाइम पर बहुत ही एम्फेसिस करके एक स्पेसिफिक, आपको नाम अगर याद हो आई वोंट नेम इट, जब हम डिस्कस करेंगे दैट टाइम आई विल टेल यू. अभी आपको आंसर्स भेजने हैं यहाँ पर. राइट नाउ यू हैव टू आंसर. आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर्स राइट नाउ. ओके येस डेफिनेटली. So mostly the answers that I am receiving here they are correct. बिल्कुल सही आप लोगों को बात याद आ गई है. What they are asking you here बेटा, yes definitely, बिल्कुल.
एब्सोल्युटली. सो मोस्टली जो आंसर्स यहाँ पर रिसीव हो रहे हैं दे आर एब्सोल्युटली करेक्ट. यहाँ पर आपको याद रखना है कि विटामिन्स कोएंजाइम्स के अंदर एसेंशियल केमिकल कंपोनेंट्स विटामिन्स होते हैं. बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल सही बी आंसर किया है, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट. और आपको याद होगा हमने कहा था उस टाइम पर दैट देर इज विटामिन दैट इज नाइसिन दैट इज ऑल्सो इन्वॉल्व देयर. सो नाइसिन का नाम आपको यहाँ पर याद रखना है. देन मैक्रोमोलिक्यूल काइटिन इज काइटीन एक मैक्रोमोलिक्यूल है. व्हाट इज इट? सल्फर कंटेनिंग पॉलीसेक्राइड. अभी कुछ देर पहले हमने देखा था अगर आपको याद हो सिंपल पॉलीसेक्राइड, नाइट्रोजन कंटेनिंग पॉलीसेक्राइड या फिर फॉस्फोरस कंटेनिंग पॉलीसेक्राइड. और अभी हमने वो उसका नाम भी लिखा था हाउ दिस काइटीन इज फॉर्म्ड. सो इट इज एक्चुअली अ नाइट्रोजन कंटेनिंग पॉलीसेक्राइड. Right, so N acetyl glucosamine we just written over there. So N is actually nitrogen. So C has to be the right answer here. Then agla question hai hamare samne, ek structure aapke samne bana hua hai aur 2012 ka question hai. What you have to identify here? The given diagrammatic representation shows one of the categories of small molecular weight organic compounds in living tissues. Identify the category shown and blank component X in it. ये जो X है what is it? First you have to identify कि ये क्या बना हुआ है आपके सामने, what is being drawn in front of you, that is cholesterol, amino acid, nucleotide या फिर nucleoside, क्या है ये. And then you have to identify the component, guanine है, NH2 है, adenine है या फिर uracil है, that you have to identify, very important. अभी कुछ देर पहले हमने इस टाइप का question discuss भी किया था, तो मुझे लगता है आप सभी को ये बिल्कुल अच्छे से याद होगा. You all must be able to identify it correctly. Let me see what answers I'm getting for this particular question. All right. So the answers I have already started receiving. और आपको यहाँ पर correct answer पहचानना है. You have to identify this structure also. और that is why I had told you कि आपके NCERT में जितने भी structures बने हुए हैं all those structures are very very important. सारे ही structures बहुत ज़्यादा important है अपनी NCERT के. Yes. So as I can see mostly the answers that I am receiving here they are बिल्कुल correct. बहुत ही बढ़िया बच्चों, बिल्कुल सही answers आपने दिए हैं यहाँ पर. और NCERT के structures को बिल्कुल आप neglect नहीं कर सकते हो. And what is this in front of us? ये क्या है हमारे सामने? We have to identify this. So यहाँ पर आप देख सकते हो एक sugar बनी हुई है. What kind of sugar it is? एक pentose sugar है ना. और sugar के साथ क्या लगा हुआ है यहाँ पर? Sugar के साथ what is attached? शुगर के साथ जब नाइट्रोजनस बेस जुड़ जाता है सो उसे हम क्या कहते हैं? वी कॉल इट एज योर न्यूक्लियोसाइड. तो ये बात तो पक्की है कि ये एक न्यूक्लियोसाइड है हमारे सामने. ना तो ये कोलेस्ट्रॉल है, अमीनो एसिड नहीं, न्यूक्लियोटाइड नो, दिस इज एक्चुअली अ न्यूक्लियोसाइड क्योंकि शुगर है और उसके साथ कुछ जुड़ा हुआ है. सो शुगर के साथ नाइट्रोजिनस बेस, कौन सा नाइट्रोजिनस बेस? ऑब्वियसली यूरासिल. सो हियर डी हैज टू बी द राइट आंसर. जितने भी बच्चों ने डी आंसर दिया, बहुत सारे बच्चों को मैंने देखा बिल्कुल सही आंसर्स दे हैव गिवन. सो एब्सोल्युटली करेक्ट एंड वेरी गुड. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, which one of the following biomolecules is correctly characterized? ठीक है. And the options in front of you are lecithin, एक phosphorylated glyceride है जो कि cell membrane में मिलता है, palmitic acid, unsaturated fatty acid है जिसमें 18 carbons होते हैं, adenylic acid, adenosine है with a glucose phosphate molecule, then alanine amino acid. It contains amino acid group and an acidic group anywhere in the molecule. These are the options in front of you and you have to find the correctly characterized biomolecule. And again a direct question. फिर से आप देखो biomolecule से जितने भी questions अभी तक हम देख रहे हैं सीधे सीधे NCERT के questions हैं. Yes or no? Everyone can agree with this कि जितने भी questions अभी तक हमने यहाँ पर discuss किए हैं बिल्कुल direct questions हैं ये. Mostly the questions are absolutely direct from your NCERT itself. Yes, so as I can see, बहुत सारे बच्चों के already answers आ चुके हैं इस question के लिए. So without any delay, let's discuss it. अब यहाँ पर आपसे पूछा है correctly characterized. So if we see the first statement देखो lecithin. Lecithin सबको याद है, हमने specifically इसको याद किया था. I had actually highlighted this thing also for you कि जो lecithin है अपना वो एक phosphorylated glyceride है.
दैट इज एक्चुअली अ फॉस्फोराइलेटेड ग्लिसराइड जो कि मिलता है हमें सेल मेम्ब्रेन में. ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, दिस इज एब्सोल्युटली ट्रू हियर. सो दैट इज व्हाई ए हैज टू बी द राइट आंसर. बाकी यहाँ पर अनसेचुरेटेड लिखा है. हियर यू कैन सी दैट एडिनोसाइन विद ग्लूकोज फॉस्फेट मॉलिक्यूल एडिनाइलिक एसिड के सामने. देन हियर यू कैन सी एलेनाइन अमीनो एसिड के सामने लिखा है. अमीनो एसिड ग्रुप होता है और एसिडिक ग्रुप इज देयर. सो दैट्स व्हाई ये जो पर्टिकुलर ऑप्शंस हैं दे आर रॉन्ग. ए स्टेटमेंट इज एब्सोल्युटली करेक्ट. फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच वन इज द मोस्ट अबंडेंट प्रोटीन इन एनिमल वर्ल्ड. रिपीटेड क्वेश्चन है, 2012 में पूछा गया है. वी नो दैट कोलेजन collagen is the most abundant protein in animal world, so that's why C is the right answer here. Repeated question this is. Then agla question aapko graph ke basis pe pucha hai, 2011 ka. The curve given below shows enzymatic activity in relation to three conditions: pH, temperature and substrate concentration. What do the two axes x and y represent? Yahan par x aur y kya represent karti hain? Here it is given x-axis enzymatic activity, temperature, substrate concentration, enzymatic activity, and then y-axis pe diya hai enzymatic activity ke saath pH, enzyme activity, enzymatic activity ya fir temperature. X and y axis you can see here in the diagram. Diagram mein aap dekh sakte ho x y axis di hui hai, and here you can see their description is given, matlab x axis kya hai aur y axis kya hai. Bilkul important question hai. Enzymes ke andar jitne bhi graph hai, all of them are very important. Activation energy wala graph, it is quite important. Apart from that, temperature, pH wale jitne bhi graphs hain, sare hi graphs bahut zyada important hain. So graphs we cannot neglect. NCERT ke jitne bhi graphs hain beta, acche se prepare karne hain. Then tables is questions is particular chapter se related, they are also very very important. Sare hi chapters bahut zyada important hain. Okay, so as I can see here, the options, the answers that I am receiving here for this particular question, answers jo hai mostly similar hi aa rahe hain. That means sare hi bacche, yes, very good, mostly the kids, they are giving right answer only. So ab hum isko dekhte hain that what has to be the correct answer. Okay, so most of you have answered, shall we discuss it? Okay. सो समटाइम्स ग्राफ वगैरह के क्वेश्चंस में कभी कभी हमें ज़्यादा टाइम लग जाता है, 10 seconds तक लग जाते हैं, नो प्रॉब्लम इन दैट. सो यहाँ पर इफ़ वी टॉक अबाउट द एक्स एक्सिस एंड द वाई एक्सिस, सो व्हाट शुड बी द करेक्ट डिस्क्रिप्शन. यहाँ पर जो हमारी एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस पर हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं, द एक्स एक्सिस ऑन दैट वी टेक द टेम्परेचर. यहाँ पर है टेम्परेचर और टेम्परेचर के अगेंस्ट वी ऑल नो इस टाइप का कर्व बनता है, दैट हैपन्स टू बी योर कर्व फॉर टेम्परेचर. एंड यहाँ पर वाई एक्सिस पर हम लेते हैं एंजाइम एक्टिविटी. यहाँ पर हम एंजाइम एक्टिविटी रिप्रेजेंट करते हैं, सो दैट इज वाई बी हैज़ टू बी द राइट आंसर. बाकी ऑप्शंस आप देखिए, सो दे आर नॉट करेक्ट, सो बी हैज़ टू बी द करेक्ट स्टेटमेंट. और बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पर एज आई कैन सी हियर दैट येस B is the right answer and many kids have given the correct answer only. Then agla question hamare samne, dekho statements jitne bhi NCERT mein abhi hum yahi baatein kar rahe the, NCERT ke jitne bhi statements hai is chapter mein, jitne bhi diagrams, structures, everything is very important. Kahin se kuch bhi pucha ja sakta hai. Which of the following structure formula of the two organic compounds is correctly identified along with its related function? ऑप्शंस आपके सामने, एडिनाइन न्यूक्लियोटाइड है विच मेक्स न्यूक्लिक एसिड्स, ट्राइग्लिसराइड मेजर सोर्स ऑफ एनर्जी है, यूरासिल एक कंपोनेंट है डीएनए का, या फिर लेसिथिन इट्स अ कंपोनेंट ऑफ सेल मेम्ब्रेन. और आपको क्या आइडेंटिफाई करना है, यू हैव टू आइडेंटिफाई करेक्ट थिंग, करेक्ट डिस्क्रिप्शन, मतलब करेक्ट आइडेंटिफिकेशन के साथ उसका डिस्क्रिप्शन भी सही लिखा होना चाहिए. एंड दी स्ट्रक्चर इन फ्रंट ऑफ यू इज हियर फ्रॉम द ईयर 2011 ये क्वेश्चन है. और अभी कुछ देर पहले हमने यही स्टेटमेंट डिस्कस किया था, दैट मीन्स अभी हमने कुछ देर पहले ही एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट डिस्कस किया था. सो आई होप वो आपको याद होगा और उसी के बेसिस पर आपको ये आंसर सेंड करना है. सो एज आई कैन सी हियर येस वेरी गुड. सो मोस्टली द आंसर्स दैट आई एम रिसीविंग फॉर दिस क्वेश्चन, वेरी गुड बच्चों, एब्सोल्यूटली करेक्ट, बिल्कुल.
हियर वी ऑल नो के यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है किसका स्ट्रक्चर है, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ लेसिथिन. और इसी स्टेटमेंट की बात करी थी अभी कुछ देर पहले, हमने देखा था कि जो लेसिथिन है दैट इज एक्चुअली अ कॉम्पोनेंट ऑफ सेल मेम्ब्रेन. सो दैट इज वाई ऑल ऑफ यू शुड रिमेंबर डी आंसर. जितने भी बच्चों ने सेंड किया है बिल्कुल सही है, दिस इज लेसिथिन एंड इट इज अ कॉम्पोनेंट ऑफ सेल मेम्ब्रेन. सो एब्सोल्यूटली करेक्ट जिन बच्चों ने डी आंसर किया. देन 2010 का क्वेश्चन हमारे सामने, थ्री ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स अबाउट एंजाइम्स आर करेक्ट एंड वन इज रॉन्ग. विच वन इज रॉन्ग, आपको इसमें से रॉन्ग स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है, ठीक है. और स्टेटमेंट्स क्या क्या है, एंजाइम रिक्वायर्स ऑप्टिमम पीएच फॉर मैक्सिमल एक्टिविटी, एंजाइम्स आर डीनेचर्ड एट हाई टेम्परेचर बट इन सर्टन एक्सेप्शनल ऑर्गेनिजम्स दे आर इफेक्टिव इवन एट टेम्परेचर्स 80-90 डिग्री सेल्सियस. Enzymes are highly specific, या फिर most enzymes are protein, but some are lipids. Now these are the options. And enzymes वाला topic देखो, आप कितने questions इसमें से पूछे गए हैं अभी तक, जितने भी questions हमने discuss किए, so many of them were based upon enzymes only. So that's why ये जो topic है इस particular chapter से बहुत ज़्यादा important है. So now आपको क्या बताना है बेटा, यहाँ पर correct statement बताना है, okay? So you have to tell that no, यहाँ पर दिया हुआ है कि correct statements है तीन और एक wrong statement है. So you have to tell the wrong statement, which one is wrong. तीन statements सही है, एक गलत है. So wrong statement बताना है and let's see what answers you all have given. So the answers that you all have given, yes, mostly the answers that I have received for this question, they are absolutely correct. वेरी गुड बच्चों, अभी तक इतनी बार रिपीट हो चुके हैं एंजाइम्स के बारे में बातें कि सबको बहुत ही अच्छे से ये बातें समझ में आ गई होंगी किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं एंजाइम से, राइट. सो एंजाइम को एक ऑप्टिमम पीएच चाहिए रहता है क्या, सही बात है, चाहिए होता है उसको, सही स्टेटमेंट है. एंजाइम्स डीनेचर हो जाती है क्या हाई टेम्परेचर पे, येस. और कुछ ऑर्गेनिजम्स 80-90 डिग्री पर भी सर्वाइव कर लेते हैं क्या, येस दैट्स ट्रू. जो आके बैक्टीरिया होते हैं हमारे वो थर्मोलेवाइल होते हैं, उनके एंजाइम्स ऐसे होते हैं जो कि 80-90 डिग्री पर भी उन्हें सर्वाइव करवा देती है, ये भी सही स्टेटमेंट है. तो एंजाइम्स हाईली स्पेसिफिक होती है, डेफिनेटली वो एक स्पेसिफिक सबस्ट्रेट पर ही एक्ट करती है. एंड देन मोस्ट एंजाइम्स आर प्रोटीन्स बट सम आर लिपिड्स, नो मोस्ट एंजाइम्स आर प्रोटीन्स लेकिन कुछ एंजाइम जैसे राइबोजाइम वो न्यूक्लिक एसिड की बनी है. सो दैट्स व्हाई दिस इज फॉल्स स्टेटमेंट, लिपिड्स की एंजाइम्स नहीं होती है, दे आर नॉट फॉर्म्ड बाय लिपिड्स. सो दैट्स व्हाई डी ऑप्शन इज रॉन्ग हियर. देन नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से देखो वही ग्राफ आ गया हमारे सामने जो अभी हमने कुछ देर पहले देखा था ग्राफ, सेम ग्राफ हैज कम इन फ्रंट ऑफ अस वंस अगेन. इन द ईयर 2010 ये पूछा गया था, एक्टिवेशन एनर्जी वाला ग्राफ फिर से आपके सामने है. एंड हियर यू कैन सी दैट डिफरेंट लेबलिंग्स आर देयर, ए बी सी एंड डी लेबलिंग्स है यहाँ पर. और व्हाट यू हैव टू डू हियर इज यू हैव टू आइडेंटिफाई व्हाट इज ए बी सी एंड डी, करेक्ट आइडेंटिफिकेशन करना है एंड देन यू हैव टू सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम हियर. ओके, सो द गिवन फिगर शोज conversion of a substrate into product by an enzyme in which one of the four options, the components which are labeled as A, B, C and D are correctly identified. ये आपको बताना है statement में. This is the graph in front of you, A, B, C, D. I hope you all can see it clearly. यहाँ पर it is written B. Just a second. On this side, this is B. Then here, यहाँ पर C है, ये ए दिया हुआ है एंड देन दिस इज डी दैट दे हैव गिवन. ऑलराइट, एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई द करेक्ट थिंग ओवर हियर, करेक्ट ऑप्शंस आपको यहां पर सेलेक्ट करना है. ऑलराइट, सो यू कैन सी हियर एंड यू कैन सी द ग्राफ ओवर हियर, लेबलिंग आप देख सकते हो. इफ यू आर नॉट एबल टू रीड द क्वेश्चन लेट मी गेट ऑन अ साइड, आप आराम से क्वेश्चन पढ़ लीजिए एंड देन आंसर द क्वेश्चन. All right. So till then, let me see what all you have to answer. क्या सारे answers इस questions के लिए आ रहे हैं? Let me check that. आपके सामने diagram है, statements हैं. You have to select the correct answer. All right. So as I can see, बिल्कुल सही बच्चों. Absolutely correct. Mostly जो answers receive हो रहे हैं यहाँ पर they are absolutely absolutely correct answers. बिल्कुल सही answers यहाँ पर receive हो रहे हैं. We all know कि यहाँ पर हमें diagram के अंदर जो A दिया हुआ है, what is A? A is
ट्रांजिशन स्टेट, राइट? और यहाँ पर ट्रांजिशन स्टेट कहाँ लिखा है? हमारे बी आंसर में लिखा हुआ है ट्रांजिशन स्टेट, ए के आगे ट्रांजिशन स्टेट, एक ही ऑप्शन में, मतलब बी ही हमारा आंसर है, राइट? देन आफ्टर दैट इफ वी टॉक अबाउट बी, सो व्हाट इज बी? यहाँ पर हमने अभी देखा था पिछली बार भी कि यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी है, सो बी इज एक्चुअली पोटेंशियल एनर्जी. व्हाट इज सी? सी इज द एक्टिवेशन एनर्जी विदाउट एंजाइम, राइट? देखो ज्यादा है एक्टिवेशन एनर्जी. ज्यादा एनर्जी कब लगती है? एक्टिवेशन एनर्जी इट इज रिक्वायर्ड व्हेन एंजाइम इज नॉट इन्वॉल्व. सो एंजाइम के एब्सेंस में ज्यादा एक्टिवेशन एनर्जी. सो सी अपना विदाउट एंजाइम है. डी इज द एक्टिवेशन एनर्जी विद एंजाइम. सो दैट इज वाई बी आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट. बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल सही यहाँ पर आंसर दिया है और ये ग्राफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. सो दैट इज वॉट यू हैड टू सिलेक्ट. एंड हियर वी हैव सक्सेसफुली सॉल्व ऑल द क्वेश्चंस फ्रॉम द चैप्टर बायोमोलिक्यूल्स. 2021 से लेकर 2010 तक के क्वेश्चंस हमने देखे. एंड वन थिंग दैट यू मस्ट हैव रियलाइज्ड कि इस चैप्टर के अंदर एंजाइम वाला टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. देन उसके अलावा जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस जितने भी हमने देखे यहाँ पर. यस, सो दैट इज वाई यू हैव टू प्रिपेयर दिस चैप्टर वेरी वेल, क्योंकि बहुत लेंदी नहीं है चैप्टर, वेटेज काफी अच्छा है. सो इन दैट मैनर यू हैव टू प्रिपेयर. एंड नाउ we will end the session here. Milte hum next class mein and with a new chapter. After that aur PYQs hum solve karenge. Tab tak ke liye you all have to stay tuned and take care everyone. Bye.